पावर ट्रैक कंपनी पेश करती है यूरो 45 प्लस नए लुक के साथ। इस ट्रैक्टर की बैकएंड की बात करें तो हैवी ड्यूटी बैकएंड दिया गया है, क्योंकि इसमें दिया गया है हैवी ड्यूटी इनबोर्ड रिडक्शन और OIB यानी तेल में डूबे ब्रेक्स, जो ब्रेक की इफिशियंसी बढ़ाते हैं और ब्रेक लंबे समय तक रहते हैं मेंटेनेंस फ्री। साथ ही साथ आप देख सकते हो पूरा का पूरा फ्लैट बैकएंड की सुविधा दी गई है, जो मिलता है मल्टीपल हिच पॉइंट के साथ। इस ट्रैक्टर में ओरिजिनल साइड शिफ्ट गियर बॉक्स की सुविधा दी गई है, ताकि आप कम जोर के साथ गियर को बदल सकें और झुकने की आवश्यकता भी ना हो। इसमें मिलता है फुली कांस्टेंट मैश गियर बॉक्स, मतलब चलते समय गियर आसानी से बदल सकते हैं बिना किसी आवाज के।